चैनल को सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता। हमारे चैनल अलीगढ़ बजीज एंड फिंचेस को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद दबाएं इस बेल आइकन को, ताकि आपको हमारी सब लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे सबसे पहले। दोस्तों, आप देख रहे हैं अलीगढ़ बजीज एंड फिंचेस चैनल को। मेरा नाम है आसिम पठान। जैसे कि मैंने आपसे वादा करा था कि मैं आपके लिए सवाल, जो भी आप सवाल कमेंट बॉक्स में पूछते हैं, मैं उसका जवाब टाइम टू टाइम आपको देता रहूँगा, वीडियो के ज़रिए भी और कमेंट के ज़रिए भी। तो उसमें से मैंने कुछ 10-11 सवाल छाटे हैं। जितने सवालों का जवाब मैं दूंगा, आप उसको जो आपके मतलब के हैं आप उसको नोट कर सकते हैं। तो पहला सवाल यूनुस भाई पूछ रहे हैं, बच्चे मटकी में होने के बावजूद भी फीमेल एग दे देती है, तो फिर ब्रीड कैसे रोकें? तो मेरे भाई, ब्रीड रोकने का तो कोई सवाल ही नहीं है। ब्रीड आप क्यों रोकना चाह रहे हैं? क्या बच्चे ठीक नहीं निकल रहे? अगर बच्चे ठीक निकल रहे हैं तो आप ब्रीड रोकने की आपको ज़रूरत ही नहीं है। मोस्टली यही होता है कि मादी के बच्चे जब थोड़े बड़े हो जाते हैं, जब उनके फैदर वगैरह आने लगते हैं, तो वो मीटिंग वगैरह करके ब्रीडिंग दोबारा से स्टार्ट कर देती है। तो इस कंडीशन में आपको ब्रीड रोकने की ज़रूरत नहीं है। बच्चे बड़े हो जाएंगे तो वो खुद में खुद मटकी से बाहर आ जाएंगे, और वो ऑलरेडी जो उसके अंदर एग्स होंगे, उसके अंदर वो किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, आपके किसी भी चिक्स को या एग्स को। जब बच्चे खुद में खुद बड़े हो जाएंगे तो वो बाहर निकल आएंगे। आप चाहें तो बच्चों को बाहर निकाल सकते हैं। दूसरा सवाल है, क्या बजीज को डेली पालक खिला सकते हैं? ये मोमिना ने क्वेश्चन पूछा है। क्या बजीज को डेली पालक खिला सकते हैं? और अपनी इंस्टाग्राम आईडी बता दीजिए। तो बजीज को डेली पालक बिल्कुल ना खिलाएं, हफ्ते में एक बार खिलाएं बस। आप चाहें तो 10 दिन में एक बार खिला सकते हैं, इससे ज़्यादा गैप ना हो। और इंस्टाग्राम की आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दीजिए, आप वहाँ से ले सकती हैं। तीसरा सवाल है, भाई मेरे पास 5 पेयर हैं, जिनमें से सिर्फ एक पेयर ने ब्रीड की है, बाकी नहीं कर रहे। ये पूछ रहे हैं मलक वाली साहब। तो भाई, अगर आपके यहाँ एक पेयर ने ब्रीड कर दी है तो सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो कि आपके यहाँ एक पेयर ने ब्रीड कर दी है, और बाकी पेयर भी इंशाल्लाह कर देंगे। आप थोड़ा सा सब्र रखें, इत्मीनान रखें। जिस तरीके से एक पेयर ने ब्रीड कर दी है, उसी तरीके से बाकी पेयर भी ब्रीड कर देंगे। थोड़ा सा आपको इत्मीनान रखना पड़ेगा। अगला सवाल रिजवी मीडिया वाले पूछ रहे हैं, मेरे भाई पैरट्स के चिक्स मर जाते हैं, प्लीज़ बताएं। तो आपके पैरट के चिक्स मरने की तो बहुत सारी वजह होती हैं। पहली वजह तो यह है कि आप थोड़ा सॉफ्ट फूड वगैरह उसको प्रोवाइड कराएं हर तरीके से। सॉफ्ट फूड होगा तो चिक्स वगैरह नहीं मरेंगे। दूसरी बात कि उसके अंदर जो भी आप सीड वगैरह दे रहे हैं, बाजरा जो लोग देते हैं, बाजरा दें, थोड़ा कम क्वांटिटी में दें। 30% से ज़्यादा बाजरा नहीं होना चाहिए। कुछ लोग क्या करते हैं कि 70% और 80% के हिसाब से बाजरा दे देते हैं। तो आपको बस 30% बाजरा देना है। बाकी मैं रेशो बता चुका हूँ आप लोगों को। आप उस तरीके से सीड तैयार करें, और जो भी सॉफ्ट फूड होता है वो आप दें, तो इंशाल्लाह आपके बर्ड्स को बेनिफिट होगा और एक भी बर्ड का बच्चा नहीं मरेगा। दोस्तों, अगला सवाल प्रदीप साहब पूछते हैं, बजरी में नेस्टिंग मटेरियल की ज़रूरत होती है क्या? नहीं मेरे भाई, बजरी नेस्टिंग मटेरियल का इस्तेमाल नहीं करता। आप खाली मटकी या बॉक्स भी देंगे तो वो ब्रीड करेगा, हर हाल में ब्रीड करेगा। आपको ज़रूरत नहीं है किसी भी तरीके का नेस्टिंग मटेरियल देने की। जब बच्चे वगैरह निकल जाएं तो आप उसमें वुड शेप डाल सकते हैं, लकड़ी का बुरादा डाल सकते हैं, जिसको वुड पाउडर बोलते हैं। वो सब चीज़ आप बाद में डाल सकते हैं, पहले की ज़रूरत नहीं है। वो बिना नेस्टिंग मटेरियल के भी एग देंगे। अगला सवाल पूछ रहे हैं बंगाली गुरु साहब, फिंच और बजीज में कौन सी बर्ड बेटर है? ये बंगाली गुरु साहब पूछ रहे हैं। तो मेरे भाई, बंगाली गुरु साहब या बाकी भी जो साहब हों, बर्ड की बुराई तो मैं बिल्कुल नहीं करूँगा। सारे बर्ड अच्छे होते हैं, लेकिन बजीज ज़्यादा बेटर है, क्योंकि बजीज की जो ब्रीड है वो फिंच की तरह ही होती है, लेकिन थोड़ा महंगा होता है वो, और ज़्यादा खूबसूरत होता है फिंच के मुकाबले। तो ज़्यादातर लोग जो है बजरी को रखना ज़्यादा पसंद करते हैं, और डिमांड भी बजरी की बहुत है। दूसरा सवाल देखते हैं, ये पूछ रहे हैं मनीष साहब, भाई बजीज के बच्चों के पर कितने दिन में आ जाते हैं? तो मनीष भाई या बाकी भाई,
बजीज के बच्चे जो होते हैं वो 1 महीने के अंदर बिल्कुल तैयार हो जाते हैं और 40 दिन का जो बच्चा होता है वो खुद दाना उठाना शुरू कर देता है और फ्लाई करना शुरू कर देता है। मतलब 30 दिन के अंदर बजीज के बच्चे के फैदर आ जाते हैं। अगला सवाल उमर साहब पूछते हैं, आसिम भाई आपसे कहा था सर्दियों की सीड मिक्स पे वीडियो बनाओ, आपने अभी तक क्यों नहीं बनाई? तो उमर भाई इंशाल्लाह मैं एक आध दिन में इसकी वीडियो बना दूंगा, क्योंकि वक्त नहीं मिल पा रहा था मुझे, तो इसके ऊपर मैं एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। एक सवाल अगला पूछ रहे हैं वलीद साहब, भाई मेरा एक पेयर ख़राब चिक्स निकाल रहा है, कोई हल बताएं। तो अगर आपके यहाँ कोई पेयर ख़राब चिक्स निकाल रहा है, यानी कि ख़राब जिनके फैदर वगैरह सही नहीं होते हैं, तो आपको करना यह है कि उस मादी की जो मटकी है वो हटा दें। अगर आप सेपरेट ब्रीडिंग करवा रहे हैं उसकी मटकी हटा लें, और अगर आप कॉलोनी ब्रीडिंग करवा रहे हैं तो वो पूरा पेयर निकाल के उसको रेस्ट करा दें कम से कम 20 दिन का। जब 20 दिन का आप रेस्ट कराएंगे तो उसमें आपको मल्टीविटामिन देना होगा, सनफ्लावर सीड थोड़ी मात्रा बढ़ा दें। कुल मिला के विटामिन ई, विटामिन ए, इन सब चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करवाएं, चाहे मल्टी विटामिन के थ्रू हो चाहे डाइट के थ्रू हो। 20-22 दिन का आप रेस्ट ज़रूर दें उसे। अगला सवाल पूछ रहे हैं लव बर्ड लवर, ये पूछ रहे हैं भाई मेरे 7-8 बर्ड मर गए, कोई इलाज बताओ। तो मेरे भाई 7-8 बर्ड आपके मर गए तो हो सकता है सर्दी से मरे हों, क्योंकि आपने बताया नहीं कि उनको सिम्टम्स क्या आते हैं मरने से पहले। अगर सर्दी चल रही है तो जाहिर सी बात है सर्दी से मरे होंगे और आप उसको सही से कवर नहीं कर रहे होंगे। तो मैं यही कहूँगा कि अपने बर्ड्स को सही से कवर करके रखें। सर्दी आ चुकी है और रात के टाइम हो सके तो एक 100 वाट का, या कॉलोनी ज़्यादा बड़ी है तो 200 वाट का बल्ब ज़रूर लगाएं। अगर सवाल हानि पूछ रहे हैं, कौन सा बजरी की नस्ल हर कलर के बच्चे निकालती है? तो मेरे भाई ये सवाल तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। बच्चे तो कोई सा भी बजीज बच्चे निकालता है, बशर्ते कलर जो डिपेंड होता है वो होता है ब्लड लाइन पर। मान लीजिए कोई वाइल्ड बजरी का मेल है और फीमेल भी वाइल्ड है, बच्चे कभी कभी उसके रेड आइज भी निकल जाते हैं और कभी कभी अल्बिनो वगैरह और पाइड वगैरह निकल जाते हैं। असल में ये सब डिपेंड करता है ब्लड लाइन पर। अगर सवाल पूछ रहे हैं भरत साहब, कॉलोनी में या सिंगल पेयर में ज़्यादा बच्चे प्रोडक्शन, भरत साहब पूछ रहे हैं कॉलोनी में या सिंगल केज में ज़्यादा बच्चे होते हैं? तो मेरे भाई बच्चे तो दोनों में ज़्यादा होते हैं, ऐसा कोई मसला नहीं है कि कॉलोनी में ही हो या सिंगल केज में हो। बस यह है कि लड़ाई झगड़े ना हो और उनका ख्याल रखा जाए, बच्चे दोनों में बराबर निकलते हैं। अगला सवाल प्रदीप साहब पूछ रहे हैं, एक पेयर एक ईयर में कितने बार ब्रीड करता है? तो प्रदीप साहब या बाकी कोई साहब, एक पेयर एक साल में कम से कम 5 से 6 बार तक ब्रीड करता है। अगला सवाल पूछ रहे हैं राहुल साहब, जब बजीज के बच्चे हों तब एग फूड देना चाहिए या नहीं? जी भाई, एग फूड आप दे सकते हैं बजीज के बच्चों में, कोई ऐसा मसला नहीं है। आप हफ्ते में एक बार ज़रूर दें, बहुत अच्छा प्रोटीन का सोर्स है और बहुत अच्छा कैल्शियम का सोर्स है। हो सके तो एग फूड के अंदर एग शेल जो होता है उसका पाउडर बना के डाल दें आप, तो आपके बच्चों के जो बजीज के बच्चे हैं उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों ये आज के कुछ सवाल थे। अगर आपको कुछ फ़ायदेमंद इसमें सवाल लगें तो आप इसको नोट कर सकते हैं, और आपसे ये गुजारिश करूँगा कि मेरे इस वीडियो को दूसरों तक शेयर कर दीजिएगा, ताकि दूसरे लोगों तक पहुँचेगी तो उनको भी थोड़ा बेनिफिट मिलेगा। तो इजाज़त चाहूँगा मैं आपसे अगली वीडियो तक के लिए। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड्स का ख्याल रखें।